अब विचार करो, 7 वर्ष का बालक है। आयु कितनी है ठाकुर जी की? 7 वर्ष। 7 वर्ष का बालक अपने माता पिता से, अपने ब्रजवासियों से कह रहा हो, भैया उपासना इंद्र की ना होवे, उपासना तो श्री गोवर्धन नाथ की। मैया पूछे लाला देख ले, हम तो वर्षन से इंद्र की पूजा करत आ रहे, तेने हम तो कह रहे हो गोवर्धन नाथ की पूजा होवेगी, गोवर्धन नाथ की पूजा होगी। देख ले लाला, हमने तो अपनी जब ते ब्याह करके आए तब से हमने इंद्र की उपासना करी, इंद्र की पूजा करी। बाबा के देख ले लाला, इंद्र कोप करे वो। ठाकुर जी कहा कह रहे? बोले मैया बाबा, कर्मणा जायते जंतु कर्मणैव विलीयते, सुखम दुःखम भयम क्षेमम कर्मणैवाभिपद्यते। पिताजी, इस संसार में ना कोई किसी को सुख दे रहा, ना दुख दे रहा, ना लाभ दे रहा, ना हानि दे रहा। सुख है तो अपने कर्मों का फल है, दुख है तो अपने कर्मों का फल है। आप कह रहे इंद्र कोप करेगा, इंद्र की सामर्थ्य नहीं है जो कोप करे। कोप तो हमारे कर्मों का फल है, इसलिए चिंता मत करो। हमारे 30 वर्ष के बच्चे हो गए फिर भी नहीं मानते, और एक 7 वर्ष का बालक अपने माँ बाप को समझा रहा है, ब्रजवासियों को समझा रहा है, और वो ब्रजवासी मान रहे हैं। इसलिए भगवान ने क्या कहा, ब्रजवासी बल्लभ सदा मेरे प्राण आराध्य, इन्हीं कबहू ना विसारी हो मोहि नंद बाबा किया। मैं अपने पिता की सौगंध खाकर कहता हूं मैं सबको छोड़ दूंगा, पर मैं जीवन में कभी ब्रजवासियों को नहीं छोड़ सकता। क्यों नहीं छोड़ सकते? संसार को अभी ये भ्रम है, पता नहीं भगवान आएंगे कि नहीं, पता नहीं भगवान मिलेंगे कि नहीं। हम लोग कथा तो सुन रहे, मंदिर तो जा रहे, नर्मदा जी जा रहे, पर भरोसा बिल्कुल नहीं है। अभी तो सोच रहे हैं पता नहीं मिलेंगे कि नहीं। और ब्रजवासियों पर कृपा क्यों करी? ब्रजवासियों को भरोसा है। संसार भ्रम है और जो हमें समझा रहा है वो ब्रह्म है। भ्रम है जगत में, ये अपना पराया, वो ब्रह्म ही सत्य है, झूठी है माया। काल कराल ने सबको है खाया, वो महाकाल सत्य है, झूठी है माया। बचेगा ना कुछ भी बचाना, गुरु के वचन है, तुम इनको बचाना। भ्रम है जगत में, ये अपना पराया है। संसार केवल भ्रम है भाई। सत्य क्या है? सत्य केवल परमात्मा है, ब्रह्म ही सत्य है, जगत मिथ्या है। ये बात ब्रजवासियों ने स्वीकार कर ली, उन्हें इस बात का भान हो गया। नहीं तो हमारी निष्ठा क्या है? इसलिए भगवान की वाणी को स्वीकार किया। हाँ लाला, तेने जो कह रहा हो हमको लगे बातें कल्याण हो गए वो। हाँ क्यों? मात पिता प्रभु गुरु की वाणी, बिनहि विचार करहि शुभ जानी। माता जी की, पिताजी की, गुरुजनों की वाणी सदैव कल्याण करती है। पर हम लोग क्या करते हैं? माता पिता की वाणी नहीं, गुरुजनों की वाणी नहीं मान रहे, और उसका परिणाम जान रहे हो क्या हो रहा है? पग पग पर गिरना पड़ रहा है, थोड़ी थोड़ी बात पर गिरना पड़ रहा है। मात खा रहे हो। अभी तो हम आजकल तो स्थिति पता क्या है, पढ़ लिख कर इतने आगे चले गए कि उनको यही बोध नहीं है कि किसके लिए क्या संबोधन देना चाहिए, कौन क्या है, वो यही नहीं समझ पा रहे। 4 किताबें पढ़ गए, उसके बाद वो सब भूल जाते। गांव का एक साधारण व्यक्ति आदर से कहेगा, ये कौन आ रहे? बोले दादाजी। दादाजी आ रहे। और शहर के पढ़े लिखे, ये कौन है? उन्होंने कहा ये बुड्ढा आ रहा है, बुड्ढा। ये भाषा है। पढ़ने के बाद तुम्हें शब्द की गरिमा का बोध नहीं है। ज्ञान क्या करता है? विद्या ददाति विनय विनयाम याति पात्रताम। विद्वान किसे कहते हैं? जिसमें विनम्रता है, जो झुकता है, जो सबका आदर करता है। आजकल के नौजवान साथी कहते हैं घर में, बोले अरे भाई
दादाजी से कहे तुम चुप बैठो, पिताजी से कहे तुम चुप बैठो। हम जो कर रहे हैं वो बहुत बढ़िया कर रहे हैं, हमारे द्वारा जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। अब वो तो मात खा जाते हैं जब नीलेश भैया, तब पता चलता है रे सीताराम। हमारे भारतवर्ष के एक बड़े अच्छे महापुरुष हुए, परम श्रद्धेय पूज्यपाद प्रातः स्मरणीय ब्रह्मलीन श्री राजेश्वरानंद रामायणी जी, श्री रामायणी जी महाराज बड़े दिव्य महापुरुष थे। रामचरित मानस का प्रकाश उन्होंने जन जन के हृदय में इतनी सहजता से किया। वो एक भाव सुनाते थे, बोले अपने माता पिता गुरुजनों और वृद्धों की क्या महिमा है। लोग आजकल आदर नहीं करते, आजकल आदर नहीं करते, आजकल हर जगह स्थितियां ऐसी उपस्थित हो गई। पर स्वामी जी क्या कहते थे, जैसे बोले एक रेलगाड़ी थी, एक रेलगाड़ी में देवनगर के 10 लड़के जा रहे थे। कहां के थे वो? बोलो बोलो, देवनगर के लड़के जा रहे। अब वो रेलगाड़ी के डब्बे में पूरा डब्बा खाली, अकेले वो लड़के। अच्छा, उनका नाम ही है लड़के। क्या नाम है? लड़के। तो उसमें से एक क्या कहता है, बोले सुनो, बोले क्या? बोले यात्रा करने में अभी बहुत समय है, जहां जाना है बहुत दूर है, ऐसे ही बैठे रहेंगे, समय पास कैसे होगा, कुछ तो करो। इसने में दूसरा लड़का कहता है करेंगे। बोले क्या करेंगे? बोले चलती हुई गाड़ी की जंजीर खींच देंगे। इतने में तीसरा कहता है, बोले सुनो, वो पढ़ रहे हो सामने क्या लिखा है? बोले क्या लिखा है? बोले बिना किसी कारण के जंजीर खींचने वाले को 6 महीने का कारावास या 2000 रुपए का जुर्माना। चौथा कहता है चिंता क्यों कर रहे हैं, हम लोग 10 रहे, 200 रुपए मिलाएंगे, हो जाएंगे 2000। इतने में पांचवा क्या कहता है? बोले सुनो, जंजीर भी खींचेंगे और 2000 भी नहीं देंगे। छठे ने पूछा क्यों? उन्होंने कहा जंजीर खींचेंगे हम और नाम लगा देंगे उस बुढ़े का। दादाजी बैठे थे खिड़की के पास, हाथ जोड़ रहे, भैया बस अगली स्टेशन पर उतर जाएंगे। पर लड़के क्या कह रहे? बोले नहीं छोड़ेंगे तुम्हें। और उन्होंने जैसे ही जंजीर खींची, पुलिस आई। जंजीर किसने खींची? तो वो 10 लड़के क्या कह रहे? बोले दादा ने खींची। तो पुलिस वाले दादाजी से कहते, बोले दादाजी इस भर बुढ़ापे में आपको शर्म आना चाहिए, गैर कानूनी काम कर रहे, जंजीर आपने खींची। तो दादाजी क्या कहते हैं, हाँ भैया हमने ही खींची। आपको गैर कानूनी काम करते समय विचार नहीं आया? तो उन्होंने कहा मरता क्या नहीं करता? उन्होंने कहा क्यों? बोले भैया इसलिए जंजीर खींची, ये 10 लड़कों ने मार मार के हमारे 2000 रुपये छुड़ा ले। तो वो देख रहा था कि वो 200 इकट्ठे करके एक के पास रख रहे। बोले नहीं नहीं नहीं। उसने कहा इसकी जेब में देखो, इसकी। पुलिस ने पकड़ा, निकाले, 2000 निकली, 10 लड़कों को ले गई। दादा कह रहा ये दाढ़ी ऐसे ही सफेद नहीं हो गई। इसलिए बुढ़ापा लंगड़ा है और जवानी अंधी है। पर बुढ़ापे अगर अंधा है और जवानी लंगड़ी है तो करना क्या है? एक जगह आग लग गई तो एक अंधा था और एक लंगड़ा था। दुर्भाग्य था अंधा चल तो सकता था पर दिखता नहीं था, कहां भागू, आग लग चुकी है। और लंगड़े को दिख रहा है कि आग लग रही है पर वो भाग नहीं सकता क्योंकि पैर नहीं चल रहा। तो उसी समय दोनों ने समझौता किया, बोले भाई एक काम करें, अगर बचना है तो। बोले क्या? लंगड़े ने अंधे से कहा, बोले एक काम कर, तू मुझे अपने कंधे पर बिठा ले, जहां जहां मैं बताता जाऊं वहां वहां भागता चला। तो उस अंधे ने लंगड़े को कंधे पर बिठाया, वो बताता चला गया, बोले यहां भागो। तो दोनों बच गए। ऐसे ही जवानी क्या है? बोले जवानी में सब कुछ कर तो सकते हैं पर जवानी में अंधापन है, इसलिए सत्य और असत्य का बोध नहीं है, दिखता नहीं। क्या सही है क्या गलत है? और वृद्धावस्था क्या है? बोली कर तो सब कुछ सकते हैं पर शरीर सांस नहीं दे रहा है, शरीर का सामर्थ्य नहीं है। इसलिए घर में जो वृद्ध हैं, माता पिता हैं, उनके अनुभव को लीजिए और उस अनुभव के आधार पर अपने जीवन का काम आगे बढ़ाइए। भाई हम लोग क्या कर रहे हैं? बिल्कुल भी पूरी
वृद्धों का आदर नहीं है, माता पिता का आदर नहीं है। अरे जब तक गौशालाएं खुली थी तब तक ठीक है, आजकल बड़े बड़े महानगरों में लोग सौभाग्यशाली मानते, बोले महाराज हमारे यहाँ वृद्धाश्रम चलता है। वृद्धाश्रम, विचार करिए, भारत जैसे सनातन के राष्ट्र में भी विचार करना पड़ता है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अपने माता पिता को आज्ञा करी, उन्होंने माना, क्योंकि ब्रह्म है, हम जीव हैं, और ये जो कहेगा वो सत्य कहेगा। दोनों का अनुभव है, युवान का भी अनुभव है और बुढ़ापे का भी अनुभव है। ठाकुर जी कर रहे हैं, और नंद बाबा यशोदा मैया अनुभव प्रदान कर रहे हैं ठाकुर जी को, और वो भगवान की वाणी को मानकर उस कार्य को कर रहे हैं। आचार्य चरणों से पूछा, जय जय ये गोवर्धन नाथ कौन है, ये गिरिराज जी कौन है? अरे जिनकी पूजा परिपूर्णतम परब्रह्म परमात्मा भगवान श्री कृष्ण स्वयं करा रहे, कौन है ये? भैया गिरिराज जी की 4 कथाएं आचार्यों की वाणी से हमने सुनी। पहली कथा सतयुग की, गिरिराज जी जो है ये मध्य भारत का पर्वत नहीं है, ये दक्षिण भारत का पर्वत है। काशी में एक बहुत अच्छे विद्वान हुए, वो जब दक्षिण भारत की यात्रा पर भगवान श्री रंगनाथ स्वामी का दर्शन करने गए तो इनके पिता के आश्रय में जाकर वो रुके। किसके पिता? श्री गिरिराज जी के पिताजी, गोवर्धन नाथ जी के पिताजी के आश्रय में जाकर जब वो रुके तो श्री गोवर्धन नाथ जी को जब उन्होंने देखा, गोवर्धन जी को जब देखा उन्होंने तो प्रसन्न हो गए, बोले कितना बलवान है, कितना बलशाली है। तो उनसे क्या कहते? बोले तुम्हारा पुत्र बहुत नौजवान है, होनहार है, सब कुछ योग दिख रहा है। बोले क्या चाहते महाराज? हम समझे नहीं। बोले हम आपके पुत्र को काशी ले जाना चाहते हैं, इसको विद्वान बनाएंगे, ज्ञानी बनाएंगे। कहा महाराज हमारा बेटा चला तो जाएगा, पर हमारे यहाँ 2 प्रकार की हट जगत प्रसिद्ध है, एक तो बाल हट और दूसरी वृद्ध हट। ये दोनों हट कर ले, बालक है अभी, बात बात पर हट कर लेता है, आप देख लो अगर आपकी वाणी को मान जाए। कहा लाला तेने तो को हम काशी ले जाएंगे, योग विद्वान बनावेंगे, हमारे संगे काशी चल। बोले बाबा मैं चलबे तो राजी हूं, पर मेरी एक शर्त है। लाला कहा शर्त है? कहा शर्त है लाला? बोले मेरी एक शर्त है। कहा शर्त? बोले आप मोखू उठा के ले जाओगे तो मार्ग में काशी पहुंचने से पहले अगर बीच में धोखे से भी कहीं रख दिया तो वहां से आगे नहीं जाऊंगा। तो महात्मा ने सोचा बालक है, ये बालक है, ये क्या जानता। उन्होंने कहा कोई बात नहीं। वो लेकर जैसे चल पड़े श्री गिरिराज धरण को, तो बंधुओं चलते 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 ब्रजमंडल में जैसे ही पहुंचे तो ब्रज में जाकर उनको शरीर का वेग सताने लगा। जैसे ही शरीर का वेग सताने लगा, भैया बोले हम वेग से निवृत्त हो जाएं। बोले देखो अगर नीचे उतार दिया तो फिर नहीं जाएंगे, पर शरीर का वेग इतना कष्ट दे रहा था कि कोई और साधन था नहीं। उन्होंने तुरंत भूमि पर पधरा दिया और शरीर के वेग से जैसे निवृत्त होकर आए, उठाने लगे गिरिराज जी को। गिरिराज जी उठने तैयार नहीं हुए, बहुत प्रयास किया, बोले लाला चलो, लाला चलो, पर उठवे तैयार नहीं हुए। तो उसी समय श्री गुरुदेव भगवान ने, महात्मा ने श्री गिरिराज जी को श्राप दे दिया। बहुत ध्यान से सुनिए, क्या श्राप दिया? बोले तुम इतने बलशाली हो, तुम्हारी बल को सर्वत्र गाया जाएगा, पर तुमने अपने गुरु की वाणी का आदर नहीं किया, इसलिए मेरा श्राप है तुम प्रतिदिन 1 तिल जमीन में धंसते चले जाओगे। आज भी गिरिराज जी 1 तिल जमीन में धंस रहे, प्रतिदिन 1 तिल भगवान गिरिराज जी जमीन में जाते हैं। और क्या लिखा हमारे यहाँ बल्लभकुल में, जब तक गंगा गाय गोवर्धन, जब तक गंगा जी है, गो माता है, श्री गोवर्धन नाथ है, बल्लभ प्रभु कह रहे हैं जब तक श्रीमद् भागवत माही तब तक कलयुग नाही। गंगा जी है, गो माता है, भागवत जी विराजमान है, श्री गोवर्धन नाथ जी है, महाप्रभु जी की बैठक है, जब तक ये हैं तब तक कलयुग का प्रवेश नहीं हो सकता। और जिस दिन ये चले जाएंगे उसी दिन कलयुग अपना विकराल रूप दिखाना प्रारंभ कर देगा। 1 तिल जमीन में जाओगे, पर तुम्हारा बल बहुत है,
इसलिए मैं वरदान दे रहा हूं। बोले क्या? बोले द्वापर में मेरे प्रभु जब कृष्णावतार लेकर आएंगे तो वो स्वयं अपने रूप से तुम्हारी पूजा करवाएंगे। ये सतयुग की घटना है। फिर त्रेता आया। त्रेता में राम जी समुद्र पर सेतु बना रहे थे। जैसे ही राम जी समुद्र पर सेतु बना रहे थे नारायण, तो समुद्र पर सेतु बनाते बनाते बहुत शिलाओं की आवश्यकता थी। बहुत शिलाएं उपस्थित होना चाहिए। तो राम जी ने बानरों से कहा, बोले चारों दिशाओं में चले जाओ, शिलाओं को ले आओ, क्योंकि लंका पर विजय पाने के लिए 100 योजन के समुद्र पर सेतु बनाना है। तो सारे बानर चारों दिशाओं में फैल गए। उनमें श्री हनुमान जी महाराज हैं। वो हनुमान जी सीधे ब्रजमंडल में पहुंच गए। हनुमान जी जैसे ब्रज में गए, गिरिराज जी को उठाने लगे। गिरिराज जी ने तुरंत कहा, बोले उठा मत लेना, नहीं तो श्राप दे दूंगा। हनुमान जी एकदम भयभीत होकर पीछे हो गए। पर हनुमान जी ने हाथ जोड़कर कहा, बोले सुनो, हम अपने लिए नहीं ले जा रहे, तो किस लिए ले जा रहे? बोले हम तुम्हें राम जी की सेवा में ले जा रहे हैं। जैसे कहा राम जी की सेवा में ले जा रहे, तुरंत ले चलो। और वो जैसे ले जाने लगे, भगवान का संदेश आया। बोले जिस बानर ने जहां जहां से शिलाएं उठाई हैं वहीं छोड़ दो। बोले क्यों? बोले अब समुद्र पर सेतु बनाने के लिए पर्याप्त शिलाएं उपस्थित हो चुकी हैं। जैसे ही हनुमान जी ने सुना तो हनुमान जी ने गिरिराज जी से कहा, अब तुम्हारी आवश्यकता नहीं है, यहीं रहो अब तो तुम। इतना कहकर हनुमान जी जाने लगे। तो गिरिराज जी कहते, अगर मुझे नहीं ले गए राम जी की सेवा में तो मैं तुम्हें श्राप दे दूं। अरे हनुमान जी ने कहा, श्राप मत दो, पहले अपने प्रभु से आज्ञा लेकर तुम आओ। गए, जाकर भगवान रघुनाथ जी को प्रणाम किया। कहा, नाथ, ब्रजमंडल में एक पर्वत है, नाम है गोवर्धन, उसने हट पकड़ ली है। बोले आज अगर मैं उसे आपकी सेवा में नहीं लाया तो मुझे श्राप दे देगा। आज्ञा करिए नाथ, क्या करें? तो राम जी ने हनुमान जी से कहे, हनुमान जी जाकर गिरिराज जी से कह दो, अगर अभी सेवा में आएंगे तो थोड़ी सी सेवा मिलेगी। क्या सेवा मिलेगी? थोड़ी सी। केवल समुद्र के सेतु के रूप में गिरिराज जी की शिलाएं लग जाएंगी। और राम जी क्या करेंगे? उस सेतु को पार करेंगे बानर सेना के साथ, और वहां से बोले हम वहां से नहीं आएंगे, वहां से तो विमान में बैठ कर आएंगे। और अगर अभी आएंगे तो थोड़ी सेवा मिलेगी, पर जाकर कह दो एक युग की प्रतीक्षा और करेंगे तो मैं स्वयं कृष्ण अवतार लेकर उनकी पूजा करवाऊंगा ब्रज में आकर। तो हनुमान जी ने जाकर कहा, हे गोवर्धन नाथ, हे गिरिराज हरण, अभी जाओगे थोड़ी सेवा मिलेगी, पर एक युग की प्रतीक्षा और करोगे तो प्रभु स्वयं अवतार लेकर आएंगे। तो गिरिराज जी ने कहा, कोई बात नहीं, एक युग की प्रतीक्षा और करूंगा मैं। पर हनुमान जी से क्या कहा, हे हनुमान जी, हम तो एक युग की प्रतीक्षा करेंगे, राम जी द्वापर में कृष्ण अवतार लेकर आएंगे, पर आप कृपा करो। क्या? बोले अब आप हमारे ब्रजमंडल में रह जाओ, गिरिराज जी विराज जाओ। तो उसी समय से हनुमान जी एक रूप से गिरिराज जी में विराजमान हो गए। और कहां है हनुमान जी गिरिराज जी में? पूंछरी के लोटा के रूप में। जो लोग गिरिराज जी की परिक्रमा लगावे गए होंगे, दर्शन किए होंगे, ये पूंछरी को लोटा कुछ और ना है, यह साक्षात श्री हनुमान जी हैं। हनुमान जी को का सेवा दई गिरिराज जी में? बोले जो को परिक्रमा लगावे आवे, बाकी हाजिरी भरेंगे पूंछरी के लोटा। लोटा बाबा हाजिरी भरेंगे कि जाने लगाई के ना लगाई। इसलिए कछु जन परिक्रमा लगावे जावे तो पगडंडी रास्ता से निकल के चले जावे, पूंछरी को लोटा को दर्शन ना करे, बाकी परिक्रमा पूरी ना मानी जाए। परिक्रमा को भले ही भैया, पूंछरी के लोटा को जब लो दंडोत ना करो तब तक ना मिले। इसलिए पूंछरी के लोटा हनुमान जी महाराज। अब द्वापर, तो द्वापर में तो भगवान श्री कृष्ण गिरिराज जी की पूजा कर ही रहे। पर और विलक्षण बात सुनो, चारों युगों में गिरिराज जी की महिमा। द्वापर में भगवान श्री कृष्ण पूजा करा रहे, और इस कलयुग में, कलयुग में भी गिरिराज जी का अवतार हुआ है।
आप कहोगे कहां हुआ? भगवान श्री कृष्ण जब 11 वर्ष की लीला करके वृंदावन से जा रहे थे, तो जैसे वृंदावन से जाने लगे तो माता यशोदा व्याकुल होकर रुदन करने लगी। क्यों? बोले लाला, सारे संसार को तूने नचाया है, पर अगर तुझे भी किसी ने नचाया है तो नाचे नंदलाल नचावे हरि की मैया। माँ यशोदा नचाती थी। अगर ब्रजमंडल की सीमा के बाहर पैर रख दिया तो मेरे प्राण निकल जाएंगे। तो भगवान जानते थे अगर मैं ब्रज की सीमा के बाहर चला गया, मेरी भगवती माता यशोदा के प्राण पखेरु निकल जाएंगे। कहा करें तो श्री ठाकुर जी ने अपने इस रूप शरीर से एक रूप प्रकट किया, स्वरूप प्रकट किया, और वही स्वरूप है श्री गिरिराज धरण। एक स्वरूप को प्रकट करके अपनी मां यशोदा को दिया। उनका नाम क्या रखा? यशोदा लालित ठाकुर। यहां कोई बल्लभ कुल के लोग बैठे होंगे, जो बल्लभ कुल से दीक्षित होंगे, उनको ज्ञान होगा। उनका नाम है यशोदा लालित ठाकुर, अर्थात भगवान के जाने के बाद मां यशोदा श्री कृष्ण के जैसा लाड़ अगर किसी को लड़ाती थी तो यशोदा लालित ठाकुर को नाम ही पड़ गया यशोदा लालित। और जब 125 वर्ष की लीला को विश्राम करके भगवान स्वधाम जाने लगे तो उसी स्वरूप को भगवती माता यशोदा ने श्री गिरिराज जी के भीतर विराजमान कर दिया। और जैसे ही विराजमान किया तो ठाकुर जी ने क्या वरदान दिया? बोले मां, यही स्वरूप कलयुग में प्रकट होकर आवे, कलयुग में इसी स्वरूप से मेरी वंदना होगी। तो वही ठाकुर जी श्री गिरिराज धरण में विराजमान हो गए। और एक महापुरुष हुए भारतवर्ष में जिनका नाम है श्रीमद महाप्रभु वल्लभाचार्य जी। नाम है महाप्रभु वल्लभाचार्य जी। वल्लभाचार्य जी कौन है? साक्षात ठाकुर जी के स्वरूप है। उन्होंने भारत की 3 परिक्रमाएं पैदल करी थी। 2 पूरी हो गई थी, 1 अधूरी रह गई थी। तो उस समय झारखंड में बैद्यनाथ में थे, तो हमारे यहाँ गिरिराज जी में जतिपुरा है। तो जतिपुरा में एक ब्राह्मण रहते थे, उनका नाम था सरजू पांडे, जिनको सब सद्दू पांडे कहते थे। तो गैया चरवे जब जावे तो सारी गैया एकत्रित होकर श्री गिरिराज जी के शिखर पर जावे। तो सरजू पांडे की जो गैया थी वो कछु दिनंते गिरिराज जी की एक शिला पे जाके ठाणी हो जाए, और जैसी ठाणी होए तो बाकी स्तनों से अपने आप दूध की धार गिरने लगे। 1 दिन देखो, 2 दिन देखो, 3 दिन देखो। ग्वालों ने जाकर कहा बाबा आपकी या गैया गिरिराज जी के शिखर पे जावे और शिखर पे जाके अपने आप दूध जरावे। तो सारे ब्रजवासी एकत्रित होके गए। जा शिला पे दूध गिरा रही है, या को अर्थ है या शिला के नीचे कछु है। तो ब्रजवासियों ने कहा भैया कहा करें? बोले कहा करें? या गैया यहाँ पे दूध गिरा रही है तो या शिला को खिसका के देखे ने कहा है या नहीं। तो समस्त ब्रजवासी ने बस शिला को ठाकुर जी की पूजा करके जैसी नेक्सो खिसकायो तो नेक्स्ट ही शिला खिसकी है, तो वहां में एक अनामी का उंगली दिख रही थी। नेक्स्ट ही उंगली दिख रही थी। खूब प्रयास करो या को खिसकावे ऊपर ना खिसकी। तो उसी रात्रि में श्री ठाकुर जी ने बैद्यनाथ की धरती पर शयन कर रहे परिक्रमा के मध्य में श्रीमद महाप्रभु वल्लभाचार्य जी को स्वप्न दिया। कहा जय जय, अब मेरे अवतार को समय आ गया है। अब कलयुग में मैं एक स्वरूप से फिर प्रकट होके आ रहा हूं। आप परिक्रमा छोड़ के सीधे गिरिराज जी आ जाओ। तो महाप्रभु जी ने परिक्रमा वहीं विश्राम करी और बाबा बैद्यनाथ को प्रार्थना करके सीधे गिरिराज जी चल पड़े। और जब गिरिराज जी आए, ब्रजवासियों ने श्री आचार्य चरणों की वंदना करी, निवेदन किया। बोले सरकार, गिरिराज जी की शिला पर जाकर सरजू पांडे की गैया अपने आप दूध झरावे। हमने खूब प्रयास किया बाको खिसकावे को, पर नेक्स्ट ही उंगली दिखे। अब आप कृपा करो। कहा है? तो महाप्रभु वल्लभाचार्य जी जैसे भोर भई सो भोर होते ही समस्त ब्रजवासियों को लेके गए और जैसे ही प्रणाम किया साष्टांग गिरिराज धरण को और शिला के पास पहुंचे तो महाप्रभु वल्लभाचार्य जी के पहुंचते ही फिर शिला को खिसकाना नहीं पड़ा, अपने आप वो शिला खिसक गई और श्रीनाथ जी छलांग लगाकर उनकी गोद में आकर बैठ गए।
उन्हीं का नाम है श्रीनाथ जी, जिसे हमारे यहाँ बल्लभ कुल में कहते श्री गोवर्धन नाथ। एक हाथ ऊंचो है और एक हाथ ऐसो है। एक तरफ श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी है और एक तरफ श्री गिरिराज धरण है। ये कौन है? यही श्रीनाथ जी यशोदा के पुत्र हैं। यही ठाकुर जी ने अपनी मां को दिया था जब वृंदावन से छोड़कर जा रहे थे। इन्हीं को कहते यशोदा लालित ठाकुर। तो यह गिरिराज जी विराजी, खूब दिनों तक गिरिराज जी रहे। फिर मुगलों का काल आया, तो जब भारतवर्ष के अंदर मुगल आए तो मुगलों ने मंदिर तोड़ना प्रारंभ कर दिया। और जब मंदिर तोड़ना प्रारंभ कर दिया तो भरतपुर की सीमा में प्रवेश कर गए। भरतपुर गिरिराज जी की सीमा में आता, ब्रजमंडल में आता। तो श्री ठाकुर जी से किसी ने पूछो, जय जय आप हमको एक बात बताओ। बोले क्या? बोले आपको एक हाथ ऊपर क्यों है और मंदिर कहां बनो? जो वैष्णव जन गिरिराज जी गए होंगे उन्होंने देखो वो जतिपुरा में एक ऊपर मंदिर बनो है शिखर पे। भगवान प्रकट होने के बाद श्री गिरिराज जी के ऊपर विराजी गोवर्धन नाथ जी। तो ठाकुर जी से कहा, उन्हें पूछो जय जय सरकार एक हाथ ऊपर क्यों है? तो ठाकुर जी ने कही, बोले देख ले भैया, जैसे काहू को बुलानो हो हैं, काहू को बुलानो हो यहाँ से तो दिखे ना, तो काहू ने कही बोले एक काम करो, बोले भैया नीलेश भैया की छत पे चढ़ जाओ, वहां से हाथ दे दो, बोले दिख जाएगा, बोले आ जाएगा। तो ठाकुर जी कह रहे मैं गिरिराज जी की शिखर पे विराजमान है गो, और वह शिखर पे विराजमान होके मैं हाथ ऊपर करके संसार के सब जीवों को बुला रहे हो, भैया मेरी शरण में आ जाओ अगर जीवन का कल्याण चाहते हो। मैं गोवर्धन नाथ हूं, तुम अनाथ हो, मैं अनाथों का नाथ हूं, गोवर्धन नाथ, मेरी शरण में आ जाओ। फिर तो मुगलों का आतंक आया। ठाकुर जी जोर से आवाज लगा रहे, बोले मिलेक शायो मिलेक शायो मिलेक शायो, मुख ले चलो। तो हमारे ब्रजमंडल में राजस्थान में एक भूमि है भैया, सुनील भैया, मेवाड़ है राजस्थान। मेवाड़ में मेवाड़ के राजा की बिटिया थी, इसी कलयुग की भक्ता हुई। बहुत विचार था, ठाकुर जी की अनन्य भक्ता थी। बचपन से कहती थी हम कब गिरिराज जी जाएंगे, कब श्री गिरिराज जी जाएंगे। अपने पिताजी से कहें, बोले पिताजी मोको गिरिराज जी ले चलो, मोको ब्रज ले चलो, मोको ब्रज को सुख लेनो है, श्री गिरिराज जी को परिक्रमा करनो है, गिरिराज जी को दर्शन करनो है। खूब बार बार अपने पिताजी से उन्होंने विनय करे। तो एक बार उनके पिताजी को गिरिराज जी लाए, इतना अनन्य भाव था उनका। तो हमारे यहाँ जतिपुरा में जहाँ श्री ठाकुर जी विराजे हैं महाप्रभु जी, वहां ठाकुर जी से इतना प्रेम है, अरे संसार के लोगों को ठाकुर जी मूर्ति दिखते हैं, पर परम भक्ति मती उस मेवाड़ की राजकुमारी को शिला नहीं दिखती थी, उसे तो साक्षात श्री कृष्ण दिखते थे। श्री कृष्ण उनके साथ लीला करते थे। और कैसी लीला करें भैया, ये कन्या ठाकुर जी के साथ चौपड़ खेले। चौपड़ जानते हो हैं? चौपड़ खेले, कैसे खेले? एक बार अपने पक्ष से दाई चले, फिर दूसरी बार ठाकुर जी की तरफ से चले, एक बार अपनी तरफ से चले, दूसरी बार ठाकुर जी की तरफ से चले, और ठाकुर जी नेक नेक मुस्कुराए, हंसे बापू देख के। और इतनी निपुण हो गई चौपड़ में, ठाकुर जी हारल लगे तो ठाकुर जी नेक सो मुंह बना ले, बातें कहें देख ले हम तो ब्रजराज हैं, हार गए तो जिस मुंह पे हंसेंगे, जे मुंह को जिता दे। लाली के देख ले लाला, मैं तो जिता दूं पर मेरी बात माने को। बोले कहा बात? बोले हमारे संगे हमारे मेवाड़ चलो, मैं तो बड़ी मुश्किल से आई हूं ब्रज में, अब ना आ पाऊंगी, अब मेरे पिताजी ना ला रहे मुंह को, अब मुंह को मेरे संग मेवाड़। ठाकुर जी कहना मैं मेवाड़ ना जाऊं, रोल लगे। और फिर भी ठाकुर जी पे दया आ जा बच्चों। बोले लाला है, नेक्स्ट लाला है, नाम ही है बाल कृष्ण। ऐसो ऐसो पक्ष चले कि खुद हार जाए और ठाकुर जी को जिता दे। एक दिन तो सब ब्रजवासी बात से कहे, लाली हमारो लाला ब्रजराज है, संसार में बापू कोई ना हरा पावे। आज वहां ने प्रण ले लियो, बोले आज कल तो मोको ब्रज छोड़ के जानो, मेरे पिताजी ले वे आ रहे, अब तो मैं ना मानूंगी, अब तो हरा के जाऊंगी। ब्रजवासी करे देख
ठाकुर जी के संगे चौपड़ खेल भी तैयार भाई पुनः सारे ब्रजवासी खड़े, ठाकुर जी हारन लगे, सारे ब्रजवासी आश्चर्यचकित रह गए, बोले अरे हमारो लाला हार जावे वो। ठाकुर जी मन से मन ही मन बाकी और देख रहे और बात से प्रार्थना कर रहे, बोले देख ले जिस सब मुंह पे हंसेंगे मुझे जिता दे, मुझे जिता दे। बोले ना जिताऊंगी, बोले देख ले जिता दे, बोले ना जिताऊंगी, देख ले लाली मुझे जिता दे, तू जो कहेगी वो करूंगा। अच्छा मैं जो कहूंगी वो करोगे? बोले हाँ तू जो कहेगी सो करूंगा, बस एक बार मुंह को जिता दे बस। नहीं सका मुंह पे हंसेंगे। माने ऐसी लीला रची, ऐसी दाई चली कि खुद हार गई और श्री गोवर्धन नाथ को विजय करा दिया। सब ब्रजवासी हल्ला करने लगे, देख ले लाली, देख ले हमारो लाला जीत गयो, हमारो लाला जीत गयो, हमारो लाला जीत। सब चले गए। लाला से कहे जय जय आपने मोते कही, मैंने आपको जिता दी, अब हम पर कृपा करो। बोले कहा अपने कृपा कर दो और मेरी बात मानो। बोले कहा बात बोल? बोले जय जय अब मेरे संग मेवाड़ चलो, मेरे संग मेवाड़ चलो। ठाकुर जी रोने लगे, बोले भैया मैं ब्रज छोड़ के ना जाऊं, मेरा संकल्प है। बोले मैं हमारे मेवाड़ चलो। ठाकुर जी के नेत्र भराए, बोले वैसे संसार में मुझे कोई बंधन में बांध नहीं सकता, पर तेरे जैसी भक्त मुझे बंधन में बांध लेते हैं। जाओ हम वरदान देते हैं, मैं अब गिरिराज जी छोड़कर तुम्हारे मेवाड़ पधारूंगा। वरदान दिया। महाराज जी मुगलों का काल आया तो ठाकुर जी बैलगाड़ी में बैठकर मेवाड़ गए, श्री महाप्रभु जी ले गए। बैलगाड़ी में बैठकर श्री गिरिराज जी से मेवाड़ पहुंचे। 2 वर्ष 11 महीने में पहुंचे। 2 साल 11 महीने हो गए। जैसे ही उदयपुर का जो क्षेत्र है राजस्थान में, ये मेवाड़ कहलाता है। अरबुदारण पर्वत की श्रृंखलाएं जो हैं, ये मेवाड़ की भूमि है, जहां भक्तिमती मीराबाई है। उस भूमि में ठाकुर जी ने प्रविष्ट किया। उदयपुर राजघराने के राजा हाथ जोड़कर भगवान के सामने खड़े हो गए, सारे परिवार को लेकर, हे नाथ अब मेवाड़ विराजो। तो भगवान ने कहा राजा तो एक ही रहेगा, या तो तुम राजा रहोगे या फिर हम राजा रहेंगे। तो उदयपुर राजा ने कहा भगवान अब आज से उदयपुर राजघराने में कभी कोई राजा नहीं बनेगा। तो राजा तो अब केवल बनेंगे श्रीनाथ जी, एकलिंग जी। तो तुम कौन बनोगे? बोले हम श्रीनाथ जी और एकलिंग जी के दीवान बनेंगे। इसलिए आज भी उदयपुर राजघराने में राजा नहीं बनता, दीवान बनते हैं। किसके दीवान है? बोले एकलिंग जी के दीवान है, श्रीनाथ जी के दीवान है। और उस दिन से ठाकुर जी आज भी उदयपुर के निकट अरबुदारण पर्वत की श्रृंखलाओं में मेवाड़ की मरुधरा पर श्रीनाथ जी में नाथ द्वारा में जाकर श्रीनाथ जी के रूप में विराजमान हो गए। ये कौन है? ये साक्षात श्री गिरिराज जी हैं। और कैसे हैं? आज भी जो लोग नाथ द्वारा गए होंगे, जिन्होंने दर्शन किया होगा, आज भी श्री नाथ द्वारा में ठाकुर जी शाम को सबसे जल्दी शयन आरती होती है नाथ द्वारा में। 7 बजे ठाकुर जी सो जाते हैं। बोले क्यों? आज भी जिन बैलगाड़ियों से गिरिराज जी से आए थे, आज भी वही बैलगाड़ी रखी, अभी दर्शन करना। उन्हीं बैलगाड़ी से शाम को वहां शयन आरती वही, तो तुरंत सोवे के लिए ब्रज आ जावे, गिरिराज जी आ जावे। गिरिराज जी जाओ तो ऊपर जाना मंदिर पर, मंदिर में शाम को ठाकुर जी का शयन लगता है। क्यों? लाला चल के आ रहा हो नाथ द्वारा से, रात में सोएगो ब्रज में और फिर सुबह मंगल आरती करके फिर चलो जाएगो नाथ द्वारा। ये ठाकुर जी की लीला है। इसलिए श्री गोवर्धन नाथ कलयुग में जाकर नाथ द्वारा विराजे। और इसलिए हम आप सबको एक आमंत्रण दे रहे हैं। इस बार पुरुषोत्तम मास है 17 मई से, तो इस वर्ष भगवत कृपा से पुरुषोत्तम मास में हमारी कथा श्रीनाथ जी के चरणों में नाथ द्वारा में है। तो जो जो भाई बंधु बहन आ सकते हैं जरूर पधारिए, आपका बहुत बहुत स्वागत है। 10 जून से लेकर 16 जून तक श्रीनाथ द्वारा में श्रीनाथ जी के चरणों में श्रीमद् भागवत जी और श्रीनाथ जी के प्राकट की महिमा गिरिराज जी से लेकर नाथ द्वारा तक आने की संपूर्ण कथा का
महात्म इस बार पुरुषोत्तम में श्री ठाकुर जी के चरणों में वहां मनोरथ करेंगे और खूब सुख मिलेगा। आप लोग पधारिए सब। वहां निकट में सांवरिया सेठ, चार भुजारी, कांकरोली आदि दर्शन होगा, कथा होगी और प्रतिदिन ठाकुर जी के मनोरथ होंगे। हमारे सामने ये लालन विराजे। हमारे लाला 13 वर्ष के हो गए। हमने 2013 से कथा के वो प्रारंभ की, तो जब से ही ठाकुर जी सेवा में विराजे हैं तो लगभग 13 वर्ष के हो गए। तो इस वर्ष वहाँ ठाकुर जी के मनोरथ है, वहाँ भगवान का नौका विहार आदि आदि सारे मनोरथ है। फिर अभी 13 वर्ष के हो गए तो 2026 चल रही है, 30-31 में लगभग 5 वर्ष और हैं। तो जैसे ही लाला 18 वर्ष के हो जाएंगे फिर हम अपने लालन को ब्याह करेंगे भैया, फिर बड़ो भव्य रूप से ब्याहुला करेंगे। स्वभाव है जैसे 2 वर्ष पहले पूज्य बागेश्वर महाराज जी पधारे थे, आदि आदि संत पधारे थे, अगले वर्ष भी एक उत्सव है, तो ऐसे खूब महापुरुष जन पधारेंगे। फिर विदिशा में ठाकुर जी को विधिवत ब्याहुला करेंगे सब संतन की सन्निधि में। तो इसलिए हमारे लालन का वहां खूब अच्छा उत्सव है। नित्य प्रति शाम को भगवान के मनोरथ होंगे और कथा होगी। तो हमारी आप सबसे प्रार्थना है, जो जो भाई बंधु बहन आ सके पुरुषोत्तम मास में श्रीनाथ द्वारा जरूर पधारिए, और ना आ पाए तो YouTube पर जाइए, हमारे YouTube चैनल को खोलिए, उसको सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन दबाइए, जिससे आपको वो कथा का पूरा प्रसारण और नित्य प्रति के मनोरथ। एक दिन हमारे ठाकुर जी आम के बगीचा में निवास करेंगे, वहाँ आम्र का बाग बनाया जाएगा, है आम का बंगला, जिसे मेवाड़ में आम का बंगला कहते हैं। एक दिन नौका विहार करेंगे, एक दिन ठाकुर जी जलेबी के बंगले में विहार करेंगे। तो ऐसे सब मनोरथ ठाकुर जी के वहां हैं। तो जो जो भाई बंधु पधार सके आप जरूर पधारिए। इसलिए ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सांवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सांवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सवरिया, एक बार सांवरिया, एक बार सांवरिया, एक बार सवरिया, एक बार सवरिया, एक बार सांवरिया, एक बार सांवरिया, एक बार सवरिया, एक बार सवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, हो एक बार सांवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, हो एक बार सांवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सांवरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सवरिया। अच्छा कौन कौन चलना चाहता है? उठाओ हाथ, दोनों हाथ उठाकर ताली बजाते हो। बोली वृंदावन बिहारी लाल की जय हो। बोलिए गोवर्धन नाथ की जय हो, श्रीनाथ प्यारे की जय हो। कैसी है गोकुल नगरी कान्हा, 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 कैसा है यमुना का नहाना, कैसा है यमुना का नहाना, कैसा है यमुना का नहाना, कैसा है
यमुना का नहाना। राधा भरे जाग गरिया, राधा भरे जाग गरिया, मुझे ले चल सावरिया। राधा भरे जाग गरिया, मोहे ले चल सावरिया। राधा भरे जाग गरिया, मुझे ले चल सावरिया। ओ राधा भरे जाग गरिया, मोहे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मुझे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मुझे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मुझे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मोहे ले चल सावरिया। ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सावरिया। ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सावरिया। बोले राधा रमण लाल की जय हो। छह महीने की रात है कैसी, 6 महीने की रात है कैसी। 6 महीने की रात है कैसी। 6 महीने की रात है कैसी। कैसा है ब्रज कैसी है गोपी, कैसा है ब्रज कैसी है गोपी। कैसा है ब्रज कैसी है गोपी। कैसा है ब्रज कैसी है गोपी। कैसी बजती है मीठी मुरलिया, ओ कैसी बजती है मीठी मुरलिया। कैसी बजती है मीठी मुरलिया। कैसी बजती है मीठी मुरलिया। मुझे ले चल सावरिया। बजती है मीठी मुरलिया, मोहे ले चल सावरिया। बजती है मीठी मुरलिया, मुझे ले चल सावरिया। ओ कैसी बजती है मीठी मुरलिया, मोहे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मुझे ले चल सावरिया। ले चल सावरिया, मोहे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मुझे ले चल सावरिया। चल सावरिया, मोहे ले चल सावरिया। ले चल तू अपनी नगरिया, हो मोहे ले चल सावरिया। ले चल तू अपनी नगरिया। एक बार हो ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सावरिया। चल तू अपनी नगरिया, एक बार सावरिया। चल तू अपनी नगरिया, एक बार सावरिया। चल तू अपनी नगरिया, सावरिया। सावरिया, सावरिया, ले चल तू अपनी नगरिया, एक बार सांवरिया। चल तू अपनी नगरिया, एक बार सवरिया। इसलिए सुखदेव भगवान कहते परीक्षित,
भगवान ने आज संपूर्ण ब्रजवासियों को गोवर्धन नाथ की पूजा कराई और संपूर्ण ब्रजवासियों ने आज भगवान की वाणी को मानकर श्री गिरिराज जी की उपासना करी। क्यों? आज बड़े परम प्रसन्न होकर सारे ब्रजवासी नाना प्रकार के व्यंजन लेकर श्री गिरिराज जी की शरण में ले गए और गोवर्धन नाथ को जब भोग पधराए और पूजा उपासना करी। और आज देवर्षि नारद जी महाराज जैसी इंद्र के पास जावे, इंद्र प्रसन्न होवे, भैया मेरी पूजा होवेगी, मेरी पूजा होवेगी। नारद जी ने कहा भैया अब तक तेरी पूजा होती थी, अब नहीं होगी। क्यों नहीं होवेगी? बोले अब तो सारे ब्रजवासियों ने श्री गोवर्धन नाथ की पूजा करी, श्री गिरिराज धरण की पूजा करी है, अब तेरी पूजा नहीं होगी। अब तो महाराज जैसे ही इंद्र ने ये बात सुनी, सुखदेव जी कहते परीक्षित इंद्र को इतना भयंकर क्रोध आया, क्रोध में लाल हो गया है और आवेश में आकर कहता है कि इन ब्रजवासियों ने एक नन्हे से बालक की वाणी को मानकर वर्षों से चली आ रही मेरी पूजा को छोड़ दिया है। आज संपूर्ण ब्रजमंडल को प्रवाहित कर दूंगा जल के प्रवाह से। सांवर्तक नाम के मेघ, सांवर्तक नाम के मेघों को प्रलय काल में बरसाया जाता है, पर आज इंद्र ने जब सांवर्तक नाम के मेघों को बुलाया और कहा जाओ संपूर्ण ब्रजमंडल को 84 कोस ब्रजमंडल को जल के प्रवाह से प्रवाहित कर दो। अब तो जैसे सांवर्तक नाम के मेघ जल बरसाने लगे, सारे ब्रजवासियों की आंखों से आंसू आने लगे। ठाकुर जी के पास है, बोले लाला देख ले हमने तो कही थी इंद्र आके कोप करेगो हम पे। आज इंद्र ने इतनी तीव्रता से मेघों की वृष्टि प्रारंभ कर दी। अब भैया हमको ऐसा लगे हमारो जो ब्रज आज या के कोप से और या के जल के प्रभाव से बह जाएगा। भगवान ने आज ब्रजवासियों से कहा चिंता मत करना, तुमने जिन श्री गिरिराज धरण की पूजन करी है, जिनकी उपासना करी है, वही गिरिराज धरण तुम्हारी रक्षा करेंगे। और भगवान को अपना व्रत याद आ गया, ये मेरी शरण में आए हैं और मेरा व्रत क्या है। तस्मान मत शरणम गोष्ठमा मन्नाथम मत परिग्रहम गोपाय स्वात्मयोगेन सोयम में व्रत आहिता। आज भगवान ने ब्रजवासियों से कहा चिंता मत करना, मुझे अपना व्रत याद है। क्या व्रत है भगवान का? भगवान का ये व्रत है सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रजा। जो सब कुछ छोड़कर मेरी शरण में आ जाते हैं फिर मैं उनको अभय दान प्रदान करूंगा। चिंता मत करो, उसके कष्टों की निवृत्ति करना फिर मेरा धर्म है, फिर मैं उसका निर्वहन करता। अब तो भगवान ने क्या किया, 7 वर्ष का बालक 7 कोस के गिरिराज जी और जैसे नन्हे नन्हे बालक खेल खेल में खिलौनों को धारण करते हैं, ऐसे श्री कृष्ण ने आज खेल खेल में एक रूप से अपनी अनामिका उंगली पर 7 कोस के श्री गिरिराज जी को भगवान ने धारण किया। जैसे ही धारण किया भगवान ने तुरंत मैया को बुला लिया, बाबा को बुला लिया, ब्रजवासी बालकों को बुला लिया, गोपियों को बुला लिया, गैया मैया सब भगवान की शरण में आ गए। और भगवान परिपूर्णतम परमात्मा आज आनंद में विभोर हैं और एक टेढ़ी टांग वाले ऐसी अनामिका उंगली पर एक हाथ अपनी कमर पे धरे हैं और ऐसे ऐसे डोल रहे हैं ऐसे सोरे सबरे ब्रजवासी के लाला तेने गिरिराज जी उठा लिए। तो ठाकुर जी कहा के वे, हाँ मैंने उठा लियो। क्यों? बोले हम जय जय हैं, जय जय मनसुखा के दारी के जय जय बने को मोंद होवो तो आवे ना, जय जय हैं, जय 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 जय। ठाकुर जी के भैया
लाला बने रहो भाई में फायदा है। बोले क्यों जी ब्रजवासी मुझे जे माने ही ना वो क्यों ब्रजवासियों ने ठाकुर जी को भी भगवान ना मानो, हमारो लाला है, ठाकुर जी को लाला मानो। तो ठाकुर जी ऐसे डोल रहे, एक तरफ सखियां खड़ी हैं गोपियां, एक तरफ लाला खड़े, गोपियां हाथ लगा रही और ग्वाल वालों तक कहा कह रही, बोले भैया गिरिराज जी को हमने धारण कियो। अरे मनसुखा श्री दामा के रहंदे रहंदे तेने धारण किए तो ते ना बने, हम ब्रजवासी बालकों ने गिरिराज जी धारण करो। ठाकुर जी हंस रहे, दोइयों को देख रहे। गोपियां कह रही हमने धारण कियो, लाला कह रहे हमने धारण कियो, और ठाकुर जी हंस रहे। सुखदेव जी से गुरुदेव भगवान सुखदेव से परीक्षित जी ने पूछा, बोले जय जय सरकार क्यों हंस रहे ठाकुर जी? बोले हमारो लाला या कितना ही हंस रियो है। बोले देख लो, उठावे वारे हमें, धारण करवे वारे हमें, पर ये बेवजह कह रहे कि हमने उठायो, हमने उठायो, हम छोड़ देंगे तो गिर जाएगा। यही स्थिति हमारी आपकी। क्या स्थिति है? गोपियां कह रही हम हाथ हटा लेंगे तो गिर जावे, वो ग्वाल बाल कह रहे तो गिर जावे। ऐसी हम लोगों की स्थिति क्या है? हम लोग बेवजह अभिमान पाल के बैठे थे। माताएं घर में कहती हम नहीं होंगे तो फिर पता चले क्या होएगा घर को, है? हमारे हृदय में जो ये अभिमान हो गए, भाई बंधु के हम घर में काम ना करेंगे तो क्या होएगा? भैया करवे करावे वारे तो केवल श्री ठाकुर जी हैं। हम आप कुछ नहीं कर रहे, कर तो श्री ठाकुर जी रहे हैं। हमको तो निमित्त बना रखा है। वो जिस दिन हटा लेंगे हाथ, उसी दिन हमारा प्राणांत हो जाएगा। इसलिए जीवन में ठाकुर जी ने जो सेवा दी है, सबई पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति रदोक्षजे, सबकी सेवा प्रेम भाव से करते रहो। और करने वाले भगवान है, यही मानो ठाकुर जी इतने रूपों में हमसे सेवा ले रहे हैं। ये मान मत पालिए कि हम कुछ कर रहे हैं। हम ये सोच लें हम कथा कर रहे हैं, अरे ये केवल विचार कर लें कि हम कथा करते हैं, उसी दिन सब कुछ विस्मृत हो जाएगा। हमारे भारतवर्ष के एक बहुत अच्छे महापुरुष हुए। बिहार में एक शहर है बक्सर, पूज्य बक्सर वाले मामा जी महाराज ब्रह्मलीन हो गए, अब तो शरीर नहीं है धरती पर। वृंदावन में कथा करने आए, ज्ञान बूदड़ी में, जहां गोपियों ने श्री उद्धव जी को ब्रह्मोपदेश किया था। तो उन मामाजी महाराज के हृदय में ये भाव आ गया कि मैं कथा करता हूं। विचार करिए, लगभग 700 से ज्यादा कथाएं कर चुके थे उस समय। ये भाव हृदय में लेकर बैठ गए कि मैं कथा करता हूं, और जाकर जैसे व्यासपीठ पर बैठे